आज से जो है मंदिर का तो काम चल रहा है, लगभग होने का है। और हम लोग सीढ़ी का इसका काम कर रहे हैं। पहले इसको काय है बहुत सारा, इसको हटाएंगे, इसको धोएंगे, उसके बाद फिर पेंट चढ़ाएंगे। जैसा काम हम लोग कर रहे हैं। और पहले इसको सफाई कर लेते हैं, फिर उसके बाद पेंट चढ़ाएंगे। अगर देखते हैं पेंटिंग वर्क 1 तारीख तक जितना होगा उसको करेंगे। बाकी बात जो है 14 तारीख को तैयारी कर रहे हैं। 1 तारीख को जितना होगा उतना करेंगे। और मिट्टी है, जैसा आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर इसको पेंट चढ़ाएंगे।